हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अगर आपके भी टेक्नो फ़ोन में किसी से कॉल पे आप बात कर रहे हैं तो सामने वाले की आवाज़ नहीं आ रही है, तो ऐसा आपके भी टेक्नो फ़ोन में प्रॉब्लम आ रही है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे, आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट के। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐप्स का। इसी ऐप्स वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको मिलेगा ऐप मैनेजमेंट या फिर ऐप लिस्ट या फिर मैनेज ऐप्स का, तो तीनों में से किसी एक पे आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पे आपको ऐप वाले जिससे आप फ़ोन पे बात करते हैं कॉल ऐप को, उसको आपको यहाँ पे ढूंढ लेना है। मान लीजिए कॉल डायलर को यहाँ पे आपको ढूंढ लेना है। तो चलिए मैं अपना कॉल डायलर यहाँ पे ढूंढ लेता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मेरा कॉल डायलर यहाँ पे है, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको फोर्स स्टॉप का ऑप्शन आएगा। इस पर आपको क्लिक करके देन यहाँ पे आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको थर्ड नंबर पे एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज एंड कैचेस का, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करके यहाँ पे सबसे पहले तो आपको क्लियर कैचेस कर देना है। उसके बाद क्लियर स्टोरेज या फिर क्लियर ऑल डाटा आपको देखने को मिलता हो, इस पर आपको क्लिक करके देन यहाँ पे आपको डिलीट कर देना है। इससे आपका कोई भी नंबर डिलीट नहीं होगा। इतना काम कर लीजिएगा अपने टेक्नो के फ़ोन में। उसका फ्रेंड्स, यहाँ से आपको पूरा बैक आना है। बैक आने के बाद फ्रेंड्स, एक काम लास्ट करिएगा अपने टेक्नो फ़ोन में, आपको अपने पावर बटन को 2 से 3 सेकंड तक प्रेस करके रखिएगा। देन उसके बाद फ्रेंड्स, आपको कुछ इस तरीके का पेज आएगा, 4 ऑप्शन। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा रीबूट या फिर रीस्टार्ट का, तो सिंपली आपको अपने फ़ोन को रीस्टार्ट या फिर रीबूट कर देना है। इतना करने के बाद फ्रेंड्स, आपके टेक्नो के फ़ोन में इस प्रॉब्लम का फिक्स हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये रही छोटी सी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।